हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल जहाँ पर हम बात करते हैं आपकी प्रेगनेंसी के बारे में और आपके बच्चों के बारे में। सीजन चेंज हो रहा है एंड सीजन चेंज होने पर जो कॉमन प्रॉब्लम हम देखते हैं वो है कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम। कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम किसी भी एज ग्रुप के बंदे को परेशान कर सकती है, बट अगर यही कोल्ड एंड कफ आपके छोटे बच्चों को हो गया है तो बहुत ज्यादा परेशानी की बात हो जाती है। छोटे बच्चे बहुत परेशान हो जाते हैं कोल्ड कफ में एंड बीइंग अ पेरेंट आप भी बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं, क्योंकि आपका सिर्फ एक मोटिव होता है कि किसी तरह से बच्चे को रिलीफ मिले। तो मैं अपनी ही बात करती हूँ। 2 हफ्ते पहले शिवाय को बहुत कोल्ड और कफ हो गया था। 1-2 रातें हमारी बहुत खराब गई हैं, हम सो नहीं पा रहे थे। शिवाय बहुत परेशान था, तो हमने सोचा क्यों ना हम उसके ऊपर कुछ होम रेमेडीज ट्राई करके देखें। हमने उसके ऊपर कुछ होम रेमेडीज ट्राई की एंड दे एक्चुअली वर्कड फॉर हिम। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं एक वीडियो करूं और आप लोगों को बताऊं मैंने कौन सी होम रेमेडीज शिवाय के ऊपर ट्राई करी एंड उससे कुछ कैसे उसको बेनिफिट मिला। अगर आपका छोटा बच्चा है, कोल्ड कफ से परेशान है, तो आप ये वीडियो देखिए, आपको इससे जरूर हेल्प मिलेगी। तो बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली होम रेमेडी जो है वो है आपकी बच्चे की मसाज से रिलेटेड। मैं आपको 3 तरीके बता रही हूँ, अलग अलग तरीके, जिससे बच्चे की आप मसाज कर सकते हैं एंड आपके बच्चे को जरूर रिलीफ मिलेगा। सबसे पहला तरीका जो मैं बता रही हूँ मसाज करने का, उसमें आपको लेना है सरसों का तेल। सरसों के तेल को गरम कर लीजिए। जब सरसों का तेल गरम हो जाए अच्छे से, उसमें आप मिलाइए 3 से 4 लहसुन की कलियां और थोड़ी सी अजवाइन। अब इस मिक्सचर को प्रॉपरली बॉईल कर लीजिए। जब अच्छे से बॉईल हो जाए, आपको लग रहा है अच्छे से स्मेल आने लगती है लहसुन एंड अजवाइन की, इस मिक्सचर को ठंडा कर लीजिए, छान लीजिए। अब जो तेल बचा है उससे आपको अपने बच्चे की गुनगुने तेल से मसाज करनी है। ध्यान रखिए जब भी आप अपने बच्चे की मसाज करें तो बच्चे को डायरेक्ट हवा का एक्सपोजर ना मिले, अदरवाइज गलत असर हो जाएगा एंड बच्चे का जो कोल्ड और कफ है वो और खराब हो सकता है। आपको क्या करना है, गुनगुना तेल लेना है, बच्चे की पीठ, बच्चे की छाती, हाथों के दोनों पोर्शन एंड बच्चे के जो तलवे होते हैं उनको कवर करना है, अच्छे से मसाज करनी है। मसाज करने का सबसे अच्छा टाइम मैं बताऊं तो वो है बेड टाइम। उसके बाद बच्चा सो जाता है तो क्या होगा, आप बच्चे को मसाज कीजिए, बच्चा सो जाएगा, उसको अच्छे से चादर से कवर कर दीजिए। आप देखेंगे बच्चा प्रॉपरली रात को सो पा रहा है एंड सुबह बच्चे को रिलीफ मिलेगा कोल्ड कफ से। दूसरा तरीका जो आप मसाज के लिए यूज कर सकते हैं, उसमें आपको लेना है घी। घी अगर गाय का है तो बहुत अच्छी बात है। 2 चम्मच घी ले लीजिए, उसको गर्म कर लीजिए। अब गर्म घी में आपको मिलानी है 3 से 4 कपूर की छोटी टिक्की। ये कपूर की टिक्की नॉर्मली बहुत इजीली मार्केट में मिल जाती है। जब वो कपूर की टिक्की आपके गर्म घी में प्रॉपर्ली डिसॉल्व हो जाए, मिक्सचर को ठंडा कर लीजिए। इसको हम बोलते हैं होममेड विक्स वेपोरब, जो कि बच्चे के कोल्ड कफ के लिए बहुत अच्छा होता है। अब आपको सेम वही स्टेप्स करने हैं। बच्चे की पीठ कवर करनी है, बच्चे की चेस्ट की मसाज करनी है, दोनों हाथ कवर करने हैं एंड बच्चे के तलवे पर ये मिक्सचर अप्लाई करके बच्चे को सुला दीजिए। सेम मैं आपको वही बोलूंगी, आपको हवा का एक्सपोजर बच्चे को नहीं देना है, अदरवाइज इस मिक्सचर का गलत असर पड़ेगा एंड बच्चे का कोल्ड कफ खराब हो सकता है। तो ध्यान रखिए कि बच्चे को हवा का एक्सपोजर ना दें एंड आप देखेंगे बच्चे को रिलीफ मिलेगा कोल्ड कफ से। इसी तरह से आप अगर कपूर नहीं यूज करना चाहते तो आप सिर्फ घी यूज कर सकते हैं। गाय का घी बहुत अच्छा माना जाता है कोल्ड कफ के लिए। हल्का गुनगुना कर लीजिए एंड बच्चे की सेम वही स्टेप्स के साथ मसाज कीजिए, बच्चे को सुला दीजिए, आप देखेंगे बच्चे को रिलीफ मिलेगा। ये तो थी मसाज के 3 तरीके। आपको जो सूटेबल लगता है आप अपने बच्चे पे वो ट्राई कीजिए, आप देखेंगे इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। अब मैं आपसे बात करती हूँ जो अलग होम रेमेडीज हैं जो आप अपने बच्चे के ऊपर ट्राई कर सकते हैं। उसमें सबसे पहले है आपको बच्चे को गर्म कपड़े से उसकी पीठ और बच्चे की चेस्ट को कवर करना है। तो मैं इसके लिए एक सॉफ्ट कपड़ा यूज करती हूँ। तो मैं क्या यूज करती हूँ, शिवाय का बनियान यूज कर लेती हूँ। उसके बनियान को गर्म कर लीजिए, किसी भी तरह से आप आयरन यूज कर सकते हैं या आप गरम तवे पर रख के उस कपड़े को गरम कर लीजिए। अब जो वो कपड़ा गरम हो गया है, आप उससे बच्चे की पीठ या छाती पे रख दीजिए वो कपड़ा। ध्यान रखिए वो कपड़ा बहुत ज्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, अदरवाइज बच्चे की स्किन बहुत सेंसिटिव होती है, जल जाएगी।
हल्का गुनगुना टाइप, सूखा कपड़ा बोलते हैं ना, उस तरह से गर्म कीजिए बच्चे की छाती और बच्चे की पीठ पर वो कपड़ा रख दीजिए। बच्चे को इंस्टेंट रिलीफ मिलता है, बच्चे की जो कंजेशन वाली छाती है वो एकदम खुल जाती है। इसके अलावा मैं बात करूंगी ब्रेस्ट मिल्क की। अगर आपका बच्चा छोटा है, आप अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराती हैं, तो ब्रेस्ट मिल्क बच्चे के लिए बहुत अच्छा होता है कोल्ड कफ में। ब्रेस्ट मिल्क के अंदर बहुत सारी होती हैं एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज, जिससे बच्चे को कोल्ड कफ में इंस्टेंट रिलीफ मिलता है। ये सिर्फ उन मदर्स के लिए है जो आप अपने बच्चे को ऑलरेडी ब्रेस्ट फीड कराती हैं। जो मदर्स अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीड नहीं कराती हैं, उनके लिए नहीं है। तो अगर आप अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराती हैं, बच्चे के लिए वो कंटिन्यू रखिए, आपके बच्चे को कोल्ड कफ में इंस्टेंट रिलीफ मिलेगा। इसके अलावा आप अपने बच्चे को स्टीम दे सकती हैं। स्टीम्स तो डॉक्टर भी बोलते हैं आप अपने बच्चे को दीजिए। आपको क्या करना है, कोई भी स्टीमर ले लीजिए, किसी भी ब्रांड का स्टीमर चलेगा, आपके लोकल मार्केट में जो मिल रहा है आप वो ले लीजिए। जो स्टीमर के साथ नेबुलाइजर आता है उसके थ्रू आप अपने बच्चे को स्टीम दीजिए। इसमें भी ध्यान रखिए बच्चे को डायरेक्ट हवा का एक्सपोजर ना मिले। अब स्टीम देने के बाद क्या होता है, बच्चे की जो नाक ब्लॉक हो गई थी या जो बच्चे की कंजेशन वाली छाती है उसको रिलीफ मिलता है, एंड कफ जो है वो बच्चे का बाहर आ जाता है। इधर वो वॉमिटिंग की फॉर्म में, स्पिटअप की फॉर्म में बाहर आ जाता है, या फिर वो पॉटी के थ्रू बाहर निकल जाता है। अगर आप स्टीमर नहीं परचेज करना चाहते तो आप घर में स्टीम क्रिएट कर सकते हैं। जनरली सबके घर में गीजर होता है, गीजर में पानी गर्म कर लीजिए। अब जो पानी गर्म हो गया है उसको नल खोल दीजिए बाथरूम में। कोशिश कीजिए अगर आपके बाथरूम में खिड़की दरवाजे हैं थोड़ी देर बंद कर दीजिए, तो गर्म पानी से पूरे बाथरूम में स्टीम बन जाएगी। अब आप अपने बच्चे के साथ थोड़ी देर बाथरूम में खड़े हो जाइए, तो जब बच्चा सांस लेगा वो स्टीम बच्चे की सांस के थ्रू अंदर जाएगी, तो उसका जो कोल्ड है, कफ है, वो बाहर आ जाएगा। तो आप ये स्टीम का तरीका यूज कर सकते हैं, इससे बच्चे को बहुत बेनिफिट मिलता है। इसके अलावा आप बच्चे के लिए जायफल यूज कर सकते हैं। जायफल एक किचन इंग्रेडिएंट है, मार्केट में इजीली अवेलेबल होता है, गरम होता है जायफल। तो आपको क्या करना है, जायफल को घिसना है, एंड घिसने के बाद जो पेस्ट बना है वो बच्चे को चटाना है। जायफल बहुत गर्म होता है, तो ध्यान रखिए आपको बहुत थोड़ी क्वांटिटी में ही यूज करना है। मैंने शिवाय के लिए ये लास्ट विंटर से यूज किया है, एंड इसके रिजल्ट्स बहुत ही अच्छे होते हैं। लास्ट विंटर शिवाय की बहुत अच्छी गई है। ये कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम टचवुड उसको नहीं हुई थी। तो आप अपने बच्चे के लिए भी जायफल यूज कर सकते हैं। इसके अलावा आपको बच्चे के लिक्विड इनटेक का ध्यान रखना है। जनरली क्या होता है, जब कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम हो जाती है, हमारा पूरा गला ड्राई हो जाता है, तो आपने देखा होगा बड़े लोगों का भी जो लिक्विड इनटेक है वो कम हो जाता है। ऐसे छोटे बच्चों के साथ होता है, छोटे बच्चे लिक्विड नहीं लेते। तो बीइंग अ पेरेंट ही आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप अपने बच्चे को लिक्विड इनटेक दीजिए, पानी पिलाइए, ताकि बच्चे का गला सूखा ना रहे। इससे बच्चे को रिलीफ मिलता है। इसके अलावा आप अपने बच्चे की सोने की पोजीशन का ध्यान रखिए। जनरली अगर आप बच्चे को फ्लैट पोजीशन में, सीधी पोजीशन में सुलाएंगे, बच्चे की नाक बंद है, चेस्ट ब्लॉक्ड है, तो बच्चे को सो नहीं पाता प्रॉपरली, क्योंकि बहुत इरिटेशन जैसा फील होता है, मुंह से सांस लेने में बच्चे को दिक्कत होती है। तो आप क्या कीजिए, कोशिश कीजिए बच्चे को साइड पोजीशन से सुलाने की। साइड पोजीशन से सुलाने से एक नाक खुल जाती है, एंड एक नाक खुलने से बच्चे को रिलीफ मिलेगा, बच्चा प्रॉपरली सो पाएगा। लास्ट एंड लीस्ट जो मैं आपको बता रही हूँ वो है सैलिन वाटर। सैलिन वाटर कुछ नहीं होता, ये पानी और नमक का मिक्सचर होता है। आप इसको घर में बना सकते हैं, नहीं तो आप परचेज कर सकते हैं किसी मेडिकल स्टोर से, जो कि नेज़ोक्लियर की फॉर्म में अवेलेबल रहता है। आजकल तो सभी के डॉक्टर बच्चों के लिए ये रिकमेंड करते हैं, आप नेज़ोक्लियर आपके फर्स्ट एड किट में रखिए ही रखिए बच्चे के लिए। आपको क्या करना है, वो ड्रॉपर की फॉर्म में होता है, बच्चे की दोनों नाक में आपको वो डालना है ड्रॉपर के थ्रू, एंड बच्चे की नाक खुल जाती है उससे। मैं तो जनरली, जैसे मैं शिवाय को एसी में सुलाती हूँ, एसी में सोने के बाद आप जब सुबह उठते हैं तो आपको देखते होंगे आपकी नाक थोड़ी ब्लॉक रहती है। उस केस में मैं शिवाय की नाक में वो ड्रॉपर डालती हूँ, एंड उस ड्रॉप से बच्चे को बहुत रिलीफ मिलता है। तो आप भी अपने बच्चे के लिए नेज़ोक्लियर ट्राई कीजिए, ये बहुत हेल्पफुल है, आपको ज़रूर हेल्प मिलेगी। ये तो थी कुछ होम रेमेडीज जो आप अपने बच्चे के लिए ट्राई कर सकते हैं। आप अपने बच्चे के लिए अगर ये ट्राई कर रहे हैं एंड इससे आपको हेल्प मिल रही है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए।
वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि नेक्स्ट टाइम मैं कोई नई वीडियो डालूं तो आप उसे सबसे पहले देख सके। फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है भावना ग्रेड, लिंक मैं उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।